वीटेक कंपनी दे रही है सीएनसी सेटर ऑपरेटर को 26,000 रुपए तक सैलरी। इस कंपनी में अभी सीएनसी सेटर ऑपरेटर की आवश्यकता है। इसमें जो आपकी 8 घंटे की सैलरी रहेगी वो रहेगी 18,000 से लेकर 26,000 तक, जो कि आपके इंटरव्यू के बेस पर बताई जाएगी। इस कंपनी की जो लोकेशन रहेगी वो रहेगी भिवाड़ी के फूलबाग से, जो ओरिएंट केबल का दूसरा प्लांट है उसके बिल्कुल साइड में। तो जिस भी भाई को सीएनसी सेटर का काम आता हो वो भाई बिल्कुल भी देरी ना करे, नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करके आप अपनी ज्वाइनिंग आज ही पक्की करें। बाकी ऐसी ही नई नई वैकेंसी के लिए फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।